बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान में गर्मी की लहर, उसके बाद पाकिस्तान में मानसून की तूफ़ानी बारिशों के इम्कान, सिंध से कश्मीर तक बारिशों की उम्मीद। तमाम दोस्तों अपने इलाके का मौसम जानने के लिए नीचे कमेंट करें, ज़रूर इंशाल्लाह आपको ज़रूर जवाब दिया जाएगा। चलते मौसम की तरफ। सबसे पहले हम बात करेंगे आज की मौसम की सूरत हाल की जानिब से। आज बलूचिस्तान के कुछ इलाकों, बालाई और मगरबी पंजाब, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, शिमाली खैबर पख्तूनख्वा और जनूबी खैबर पख्तूनख्वा के चंद मकामात पर कहीं गिर चमक के साथ बारिश देखने को मिल सकती है। और मजमूई तौर पर आज मुल्क के बेशतर हिस्सों में मौसम खुश्क और कदरे गर्म रहने के इम्कान मौजूद। आज से गर्मी की लहर का आगाज़ होने जा रहा है। ये कहीं बड़ी या शदीद गर्मी की लहर नहीं होगी, अलबत्ता दिन की औकात में नमी का तनासब बढ़ने और सूरज की तेज़ धूप की वजह से कुछ ज़्यादा गर्मी महसूस होगी। पाकिस्तान के जनूबी और वस्ती इलाकों में ये गर्मी की लहर वक्फे से 19 से 20 जुलाई तक जारी रह सकती है। उसके बाद इंशाल्लाह गर्मी की शिद्दत में कुछ कमी के इम्कान मौजूद। उसके साथ खुशखबरी ये है कि इंशाल्लाह पाकिस्तान के जनूबी इलाकों, खासतौर पर सिंध और बलूचिस्तान के जनूबी वस्ती इलाकों में आज से बाकायदे समुद्री हवाओं का आगाज़ होने के इम्कान मौजूद हैं, जो हवाएँ खासतौर पर सुबह और रात की औकात में मौसम को खुशगवार रखेंगी। लेकिन दिन के वक्त नमी का तनासिब बढ़ने की वजह से कुछ हब्स और गर्मी महसूस होगी। टाइम किसी शदीद गर्मी के लहर के इम्कान नहीं है कि इंशाल्लाह उम्मीद की जा रही है 18 जुलाई की शाम से शिमाल मशरकी पंजाब, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और शिमाली खैबर पख्तूनख्वा में मानसून बारिशों के एक नए सिलसिले का आगाज़ हो जाएगा, जो आहिस्ता आहिस्ता 19 से 20 जुलाई से शिद्दत पकड़ेगा और 21 जुलाई से इंशाल्लाह पाकिस्तान के जनूबी इलाकों तक भी पहुँचने में कामयाब हो सकता है। इंशाल्लाह उम्मीद की जा रही है कि जुलाई के आखिरी हफ्ते से सिर्फ शिमाली और नहीं बल्कि जनूबी इलाकों में भी मानसून बारिशें देखने को मिल सकती हैं। याद रखेंगे ऐसा नहीं होगा अगर हर जगह मुसलसल बारिशें हैं तो बारिशें हों, लेकिन शिमाली इलाकों में काफ़ी भरपूर बारिशों के इम्कान नज़र आ रहे हैं। और उसके साथ एक कम दबाव शिमाल मशरकी पंजाब और जनूबी कश्मीर को भी मुतासिर करेगा, जहाँ जुलाई के आखिरी हफ्ते में बस मौसमी मॉडल पर के हिसाब से 500 मिलीलीटर से ज़्यादा बारिश की पेशगोई कर रहे हैं, यानी एक बार भारी बारिशों के इस्बाल का आगाज़ हो सकता है। इसी तरह पंजाब के बेशतर इलाकों में तकरीबन 30 मिलीलीटर से ज़्यादा बारिश की पेशगोई की जा रही है, जबकि शिमाली इलाकों में 200 मिलीलीटर तक बारिश के इम्कान मौजूद हैं। इसके साथ खैबर पख्तूनख्वा के कई इलाकों में भी 100 मिलीलीटर से ज़्यादा बारिश के इम्कान हैं। जनूबी इलाकों में भी कहीं 500 मिलीलीटर, कहीं 10 मिलीलीटर और कहीं 30 मिलीलीटर तक बारिशों की पेशगोई मौजूद है। मौसमी मॉडल के मुताबिक की जा रही है। देखें कि आने वाले दिनों में क्या सूरत हाल बनती है, लेकिन इंशाल्लाह बारिशों की वापसी के इम्कान काफ़ी मजबूत हैं, इसलिए तैयार हो रहे हैं। और वो इलाके जो कई महीनों से बारिशों का इंतज़ार कर रहे थे, वहाँ भी आहिस्ता आहिस्ता मानसून बारिशों पहुँचने में कामयाब हो सकती हैं। इस बार मेरी पेशगोई के मुताबिक तकरीबन तमाम मौसमी मॉडल इस बारिश के सिलसिले पर मुत्तफ़िक हैं। ये ज़रूरी नहीं कि हर जगह वक्त में मजबूत बारिश के सिलसिले पहुँचे, लेकिन लोकल एक्टिविटी की सूरत हाल में अच्छी बारिशें देखने को मिल सकती हैं। इंशाल्लाह इस हवाले से वक्तन आपको आगाह करते रहेंगे। आज से लेकर 18 जुलाई तक कहीं कहीं लोकल एक्टिविटी की सूरत हाल में बारिश देखने को मिल सकती है, वरना मजमूई तौर पर निस्बतन पुरसकून दिन रहेगा। इंशाल्लाह मज़ीद अपडेट के आपके साथ इस तरह शेयर करते रहेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इसके साथ मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते नहीं अपडेट के साथ। अल्लाह हाफिज़।